रुकिए जरा, आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं, पूरा देख के जाइएगा। अबे ये क्या था ये? Tell bro post using indigenous. सवेरे सवेरे पूरे देश की पूर्ण पाड़ दी इस मैसेज ने। ये कोई तरीका होता है मैसेज देने का? अरे नॉर्मल मैसेज भेज दो जैसे बैंक वाले भेजते हैं, रिचार्ज वाले भेजते, रिचार्ज करा लो। तुमने तो झोपड़े खोल दिया हमारे। अच्छा भला सो रहा था मैं, सोते सोते सायरन बजने लग गया। Tell bro post using indigenous. साला टट्टी अटक गई मेरी, मेरे को लगा फोन बटने वाला है मेरा। इंडिया लॉन्च साइबर टेक्नोलॉजी यूजिंग साइबर टेक्नोलॉजी, फिर उसे हिंदी में ट्रांसलेट कर रहा है। भारत में साइबर टेक्नोलॉजी यूज करके साइबर टेक्नोलॉजी। अरे ट्रांसलेट क्यों करना है, पढ़ लूंगा मैं। फिर बोल रहा है इस पर कार्रवाई करने की कोई जरूरत नहीं है, तो भेजा क्यों मैसेज? जब इस मैसेज का कोई फायदा नहीं तो भेजा क्यों? फुट फाड़ के कह रहे हो कार्रवाई मत करो, और चड्डी भी नहीं उतारनी।